यू आर वेलकम। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल कुमकुम हेल्थ टिप्स में। आज का जो हमारा टिप्स है वो है सूखी खांसी के लिए। इस वीडियो को पूरा देखें, आपकी सूखी खांसी जो मैं टिप्स लेके आई हूँ ये उन बच्चों के लिए या बड़ों के लिए है जिनको सूखी खांसी है। सूखी खांसी के इस टिप्स को आप पूरा देखें और 5 साल से ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं। 3 से 4 दिन इसका सेवन करें, उसके बाद बंद कर दें। आपको सूखे अंजीर लेके आना है मार्केट से। सूखा अंजीर लेके एक अंजीर आपको निकालना है, 1 या 2 अंजीर आप ले सकते हैं। 1 गिलास पानी में 2 अंजीर को उबालें और उबलने के बाद आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें। छान के इस पानी को हल्का गुनगुना आपको खाना खाने के बाद सोते समय लेना है और ऊपर से कुछ नहीं खाना। ये अंजीर निकाल के आप खा सकते हैं।